कमेंट कर करके साउंड इफेक्ट्स कलेक्ट करना छोड़ दो, क्योंकि मैं तुम्हें एक ऐसी वेबसाइट बताऊंगा जहां तुम्हें कमेंट की नहीं, सिर्फ प्ले दबा के सुनने की और डाउनलोड करने की नीड है। हाँ जी मित्रों, फॉलो दबाने का क्या लोगे। इस वेबसाइट में वो सारे साउंड इफेक्ट्स हैं जो आज तक तुमने सुने भी होंगे और कुछ ऐसे जिनके बारे में तुम्हें खबर ही नहीं, और ऐसे साउंड इफेक्ट्स की ही तुम्हें नीड है जो तुम्हें सबसे अलग बनाएंगे। इस वेबसाइट का नाम है myinstants.com, जहां पर तुम्हारे लिए हर तरीके का साउंड इफेक्ट्स फ्री में अवेलेबल है। इन सारे बटन्स पर क्लिक करके सुनते रहो और डाउनलोड करो। तो फिर अगली बार किसी भी क्रिएटर की वीडियो में कमेंट मत करना, बल्कि इस वीडियो को अपने सारे क्रिएटर दोस्तों के साथ शेयर करो और मौज करो। और उससे पहले ये सुनो।